पैर मोड़ो, नहीं दिखेगा, ऐसा देखिए, ये दिख रहा है खाली जगह, एक खड्डा बन रहा है ना, यहाँ पे एक अंगूठा, यहाँ पे दो अंगूठा, इसको दोनों को पकड़ना है, दबाना अंगूठे को अंदर की तरफ। ठीक है, देखो ये दिखा, ये अंगूठे को यहाँ पकड़ लिया, अब ये इसको पकड़ लेना कस के, अंगूठे को दबाना, और इसको ये नीचे की तरफ, ये ऊपर की तरफ खींचना है बस, समझना है? फिर से देखो एक बार।